अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों कल का ब्लॉग आप सब ने देख ही लिया होगा कि मेरा जो एक बजीज पैरेट था ना, वो अपना जो है अंडा तोड़ रहा था। और जैसे ही मैंने ना सुबह अपना जो पानी शानी इनका रख रहा था, दाना शाना मैं बाहर निकाल रहा था, एकदम मेरी नज़र पड़ी इसके अंदर। ये देखे ज़रा, इसने भला क्या किया है। इसने, चलो पीछे हटो, इसने जो है ना अपना अंडा तोड़ दिया। ये देखें इसके अंदर, ये देखें अंडा टूटा हुआ है। और वो कौन सी फीमेल थी जिसने अंडा तोड़ा है, वो ऊपर बैठी हुई है, वो वाइट कलर वाली येलो के पीछे। ये अब आपको ये जो इसके पीछे वाइट वाली बैठी हुई है ना, येलो के पीछे, ये वाली है फीमेल। इसने जो है ना अपना जो है ना अंडा तोड़ दिया है। मेरे लिए बैड न्यूज़ है। तो दोस्तों पता नहीं इसने अपना अंडा क्यों तोड़ा है, मुझे इसका कोई पता नहीं है। कल का ये लगी हुई थी, उसको अंडा तोड़ने में लगी हुई थी। कल मैंने इसको थोड़ा बहुत मना भी किया है, लेकिन उसने कहा नहीं मैंने तोड़ के रहना है। आज जैसे ही मैंने अपनी सफाई वगैरह शुरू की है, और मैं अपने ध्यान से लगा हुआ कि जैसे मैं दाना वगैरह इनका निकालता हूँ, पानी शानी इनका मैंने सारा चेंज किया है। ये देखें ज़रा, पानी सारा ताज़ा यहाँ पड़ा हुआ है, और दाना भी मैंने सारा फ्रेश वगैरह रख के इधर रखा हो। तो पता नहीं क्यों उसने जो है ना अंडा अपना तोड़ दिया है। अब मुझे जो है ना बड़ा दुख हो रहा है कि इसने ना अपना अंडा तोड़ दिया। अब मैं इसको ना जल्दी से ना बाहर भी निकाल लेता हूँ, इसको ना मैं जल्दी से बाहर भी निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों ये रहा वो अंडा। ये देखिए सारा जो है तोड़ दिया है। ये देखे ज़रा, यहाँ से इतना बड़ा इसमें सुराख करके ना, पता नहीं इसने क्या इसमें से कर दिया, इसको खाम का इसने जो है ना तोड़ दिए। मुझे दुख हो रहा है। वो ऊपर बैठी है ये कॉर्नर पे, उसके इनके जो ना जिसके अंदर 6 अंडे हैं ना, उसके ऊपर बैठी हुई है। मुझे डर है कि ये उनके अंडे भी ना तोड़ दे। तो दोस्तों दुआ करें मेरे लिए कि ये जो है ना, जो फीमेल ने जिसने अंडा ये तोड़ा है, वो मेरे 6 अंडे वाली जो मेरी फीमेल है ना, उसके अंडे कोई ना तोड़े। तो दोस्तों वैसे प्रोटेक्ट इससे कर रही है, इसको अंदर नहीं जाने देती। एक तो हमारा शेरू जो है ना, शेरू आजकल जो है ना दोबारा से ना आवाज़ें निकालनी शुरू कर दी हुई है इसने। तो दोस्तों कोई बात नहीं, होता ही चलता है। और दोस्तों इसको जो है ना मैं बाहर फेंक देता हूँ। और दोस्तों मैंने जो है ना एक चीज़ और नोट की है, एक मटकी में अंडा नहीं टूटा हुआ, एक और मटकी है जिसके अंदर अंडा टूटा हुआ है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाली मटकी है, इसने जो है ना इस फीमेल ने जो है ना इसमें भी अंडा दिया था, इसमें भी इसने अंडा तोड़ दिया हुआ अपना। पहले उसमें तोड़ा, पता नहीं, या तो पहले इसमें तोड़ा हुआ इसने, फिर बाद में उसमें तोड़ा है। अब मैं आपको इसमें भी दिखा देता हूँ, इसमें भी अंडा टूटा हुआ है। ये मैं अपना मोबाइल जो है ना अंदर लेके जाता हूँ और आपको दिखा देता हूँ। ये देखें ज़रा, इसके अंदर भी एक अंडा टूटा हुआ है। वो देखें आपको राइट साइड पे ना नीचे ये तो नज़र आ रहा होगा, इसमें भी एक इसने ना अंडा तोड़ दी। ये फीमेल ऊपर बैठी है, इससे तो मुझे बचना पड़ेगा। ये अपने अंडे तोड़ रही है बाहर, पता नहीं क्या मसला हुआ। ये वाली है फीमेल। तो दोस्तों मैं अपना मोबाइल बाहर निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों मुझे दुख तो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, तो दोस्तों मुझे बोला क्या करना पड़ेगा, इनको थोड़ी प्रोटीन वगैरह देनी पड़ेगी। और दोस्तों मैंने बोला क्या करना है, अब इन नेस्ट में कीड़े ना पड़े, मैंने ये करना है कि कूपेक्स जो कीड़ों वाला पाउडर होता है ना, वो थोड़ा थोड़ा जो है ना इनमें छिड़काव कर देता हूँ कि इसमें कीड़े ना पड़े, बस मेरे बर्ड को किसी को तंगी ना हो। और दोस्तों मैं इसमें ना छिड़काव कर देता हूँ। तो दोस्तों ये रहा वो पाउडर, इसको है ना मैं इस केज में भी छिड़काव कर देता हूँ। तो दोस्तों मैं जो है ना इस नेक्स्ट में भी छिड़काव कर देता हूँ इसका। और उसमें भी कर देता हूँ, ये इसमें भी छिड़काव कर देता हूँ। चलो अब इसमें ना कीड़े नहीं पड़ेंगे। तो बाकी जिसमें 6 अंडे थे ना जिस मटकी में, उसको भी मैं चेक कर लेता हूँ, उसमें कोई अंडा तो नहीं टूटा हुआ। तो दोस्तों उसको भी आराम से ना मैं चेक कर लेता हूँ। नहीं दोस्तों इसमें तो मुझे कोई अंडा टूटा हुआ नज़र तो नहीं आ रहा। ये देखिए अंडे तो सही हैं, बीच में 6 के 6 अंडे ना सही हैं। ये दिखा रही है मुझे कि देख लो मैंने कोई नहीं तोड़ा हुआ, और इसने तोड़ा है। वो पीछे जाकर ना कॉर्नर में बैठ गई है, इसमें भी तोड़ दिया इसने। ये देखे ज़रा, मुझे तो बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है। इसमें नहीं है, इसमें कोई अंडा नहीं टूटा हुआ,
एक वो लास्ट वाली में टूटा हुआ है। तो दोस्तों मैं काम पे जाने वाला था तो मुझे एक और चीज़ नज़र आई कि हमारा जो है ना कॉकटेल अभी ये अंदर था अपने नेस्ट के अंदर, ये अभी वहाँ से बाहर आया है। तो दोस्तों मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि इन्होंने अपना जो है ना नेस्ट बॉक्स जो है ना अपना एक्सेप्ट कर ली है। तो दोस्तों ये अभी अंदर ही था जिस टाइम मैंने वीडियो शुरू किया ना, शायद ये दोबारा अंदर चले जाए। मैं थोड़ी देर इंतज़ार करता हूँ यहाँ पर। जाओ जाओ चले जाओ, मैं कुछ नहीं कहता, जाओ। तो दोस्तों मैं थोड़ा पीछे होकर ना छुप के खड़ा हो जाता हूँ, शायद ये अंदर चला जाए, है ना। ये पीछे हो गया बिल्कुल ही, ये देखे ज़रा, अब नहीं जा रहे, अब तो मूव भी नहीं कर रहे अपनी जगह से। तो दोस्तों मैंने अभी थोड़ी देर पहले जो है ना इनको देखा था कि ये जो है ना अपने नेस्ट के अंदर जा रही थी। ये फीमेल है, ये जो ऊपर बैठी हुई है ना ये फीमेल है, नीचे मेल बैठा हुआ है। और दोस्तों मुझे खुशी इसी बात की है कि इन्होंने ना अपना जो है ना नेस्ट एक्सेप्ट कर ली है। तो दोस्तों अभी मैं काम पे चलता हूँ, काम से आके ना आपसे मिलता हूँ मैं। तो दोस्तों काम से फ्री होके आ चुका हूँ मैं अपने वापस मिनी ज़ू में। तो दोस्तों जैसे मैं घर आया हूँ ना, मैंने देखा ये जो है ना अपना हमारे कॉकटेल जो है ना अपने नेस्ट के अंदर थे। मेरी आवाज़ सुन के जैसे मैं व्लॉग शुरू करता हूँ ना वैसे ये बाहर आ जाते हैं। पता नहीं क्या इनको हो रहा है। अब मेरी कोशिश है कि मैं आप लोगों को भी दिखाऊं। मैंने तो इसको अंदर जाते हुए देखा है, ये काफ़ी देर इसके अंदर रहा, फिर बाहर वापस आ गया। और दोस्तों मैंने भला क्या करना है, क्योंकि सुबह से मैंने मुर्गे को खोला नहीं है, इसको मैं बाहर निकालता तो ये काफ़ी ज़्यादा ना गुस्से में फिर रहा है, मुझे मारने की कोशिश कर रहा है। अच्छा चलिए ले, आ जा बाहर, आ जाओ। लो जी, आ जाओ बाहर, आ जाइए यार बाहर, चलो जी, शाबाश। मुर्गी भी बाहर आएगी इसके पीछे। अब इसने देखना, ये देखे क्या बात है, खुश बहुत ज़्यादा होता है जब खोल देता ना। ये देखिए खेलने शुरू कर दिए इन्होंने। तो दोस्तों इनको ना ऐसे ही जो है ना आधा पौना घंटा खेलने देते हैं, उसके बाद जो है ना फिर इनको बंद कर दूंगा। तो दोस्तों जानवर है, इनको खुला भी छोड़ना चाहिए। मैं तो सुबह से काम से फ्री होके अभी आया हूँ घर। 6 बजे मैं खोल देता हूँ इनको अक्सर मैं बाहर, लेकिन आज जो है ना तकरीबन टाइम हो चुका है, 11 बज चुके हैं। अभी आया हूँ मैं घर पे और मैंने कहा सबसे पहले जो है ना इनको थोड़ी देर के लिए खोल देता हूँ, तो फिर ही मुझे कहीं जो है ना चैन आएगा, क्योंकि मुझे पता होगा जी मेरे जो है ना परिंदे जो है ना रिलैक्स हैं। और दोस्तों वो देखे पीछे जो है ना अपना दाना शाना कुछ भी ज़मीन से मिल रहा है ना, ये यहाँ पर ना तकरीबन आधा पौना घंटा जो है ना यहाँ पर फिरेंगे। जो ये गंद वगैरह करेंगे ना मैं साथ साथ उठा दूंगा, उसको मैं सफाई वगैरह प्रॉपर रखता हूँ यहाँ पर मैं। और दोस्तों एक चीज़ तो बताना मैं भूल ही गया, आज मेरे लव बर्ड ने भला क्या किया, ये केज खोल दिया। यहाँ से ना इसने ऊपर ना, जैसा ये ऊपर हो जाता ना, उठा के ना मुझे हेलो हाय कर रहा था यहाँ से। मैंने फिर यहाँ पर क्या किया, इसके यहाँ पर ना तार लगा दी कि ये खोल ही ना पाए, ऊपर ना जा पाए। ये बहुत ज़्यादा जो है ना तेज़ है, और अगर इसमें से बाहर निकल जाता तो ये जो दरवाजे के ऊपर ना यहाँ से खाने वगैरह बने, यहाँ से निकल जाना था, यहाँ से ऊपर से निकल जाता। वैसे भी मैंने अच्छे टाइम पे इसको देख लिया, इसको मैंने फटाफट जो है ना यहाँ पर जो है ना तार बांध दी कि ये बाहर ना आ पाए। ये खुद ही खोल लेते हैं ऐसे करके ना, ऊपर करके ना यहाँ से बाहर। दोस्तों मुर्गी और मुर्गा भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। और हाँ, मुझे अंडे का तो काफ़ी ज़्यादा दुख है, जो बजीज़ ने तोड़ा, ये वाली फीमेल ने जो तोड़ा, फीमेल ये ऊपर बैठी हुई है। अभी जो है ना इसके अंडों के ऊपर इसने नज़र रखी हुई है कि इसके अंडे जो है ना मेरे हाथ में कहीं आ जाए, मैं उनको भी तोड़ दूँ। इसके अंदर जो फीमेल अंदर ही बैठी हुई है अंडों के ऊपर, उसकी पूंछल आपको यहाँ से नज़र आ रही होगी। ये देखें, मैं थोड़ा करीब करता हूँ, हाँ ये देखें पूंछल नज़र आ रही होगी। फीमेल अंदर ही है, अपने अंडों को बचा रही है इस डायन से। आज से इसका नाम मैंने डायन रख दी है। इसने 2 अंडे तोड़ दिए हैं, एक इस मटकी में तोड़ा और एक इस मटकी में तोड़ा। और दोस्तों दुख तो मुझे काफ़ी ज़्यादा है इस बात का, इसने अंडा जो है तोड़ दिया। अच्छा नहीं इसने किया, देखते हैं मैं इसकी जो है ना फुल केयर रखता हूँ। और दोस्तों मैंने मुर्गों को भी बंद कर दिए, काफ़ी देर हो गई हुई थी इनको खुले हुए, मैंने कहा को बंद कर दूं। दोस्तों इन्होंने यहाँ पर गंद भी मचा दिया हुआ है, ये भी मैं उठा लेता हूँ, यहाँ से साफ़ सुथरा कर देता हूँ। बस एक ही जगह पर गंद डाला है, ज़्यादा इधर देखो घूमते फिरते रहे, इधर उधर जाते रहे, लेकिन यहाँ वहाँ पर कुछ भी नहीं इन्होंने किया, यहीं पर इन्होंने किया। ये मैं जल्दी से उठा लेता हूँ, साफ़ वगैरह कर लेता हूँ। जल्दी ही जाके अब्दुल्ला मिनी ज़ू को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक जरूर कर दे। तो दोस्तों आज का व्लॉग यहीं पे करता हूँ, मिलते हैं अगले व्लॉग में। अभी के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।